Very good evening, everyone. My name is Shubham Singhania, and in this particular lecture, what we are going to discuss is another five important questions on the subject of marketing management. So if you're preparing for the ESIC Deputy Director position, then this session is going to be very, very crucial for you. And let me tell you that we have already discussed a lot of basic concepts, the four P's of marketing, various pricing strategies, and so on and so forth. So in this particular lecture, what I'm going to do is I'm going to enhance the level, because when you're preparing for competitive exams, we're not aware that what could be the level of exam, and I don't want you all to mess around. So isme maine thoda sa level badhaya hai marketing ke questions ka. Kuch important models hain jinke bare mein discussion karenge, and I'm going to elaborate on them in a much detailed manner, but in a very simplistic manner, so that even if you are not from a commerce background, you're not from a management background, still you will be able to understand them. My sessions on marketing management are held at every 2 p.m. on Saturday sharp. So I request you all to do attend these sessions. These sessions are going to give a lot of push to your preparations, so don't miss them. Let's begin with the session without wasting any further time. If you're coming here for the very first time, do subscribe to the channel by clicking on the bell icon. It's better to subscribe and not miss these sessions, else you're certainly gonna regret later because you have missed some important concepts, which I don't want. So please channel ko subscribe kar lijiyega. Also, if you have not joined the Telegram group, do join the Telegram group. The link is being made available in the description. Wahan pe aap link pe click kar sakte hain. You can join this Telegram group. There we'll be sharing a lot of PDFs, free PDFs in fact, a lot of videos, a lot of other content material, and you can ask your queries also. So do join the Telegram group. Now, without wasting any further time, let's begin with the first question. While I'm elaborating on the concepts, don't forget to comment in the chat box. Let's have a look at the first question. Peter F. Drucker noted the relationship between selling and marketing in which of the following terms? Now, I believe that having attended so many sessions, you must be very thorough with the selling and marketing concept. Aapko selling and marketing ke beech ka basic difference samajh mein aa gaya hoga ki jab hum selling ke bare mein baat karte hain, the only objective is to push sales all around. Aap sales ko maximize karna chahte hain. But when we are specifically talking about marketing, the basic objective is customer satisfaction. So aap yahan bhi sales karenge, yahan bhi apne profit generate karenge, but the basic aim is going to be ki yaar pehle customer ko satisfy kar lete hain. Customer ki jo needs and wants hain, unko agar target karenge to sales automatically ho jayegi. So that is the basic concept behind selling and marketing. I hope that is clear. So now agar Peter F. Drucker ke bare mein baat kare, who's a very famous personality in the field of management, in fact the entire management philosophy, तो उन्होंने क्या रिलेशनशिप निकाला था सेलिंग और मार्केटिंग के बीच में. सो ये आपको पता होना जरूरी है. इट्स अ स्पेसिफिक कंसेप्ट. मार्केटिंग इज अ सब्सिडियरी कंपोनेंट ऑफ सैलरी. दैट वाज द फर्स्ट स्टेटमेंट. द एम ऑफ मार्केटिंग इज टू मेक सेलिंग सुपरफ्लुअस. सुपरफ्लुअस का क्या मतलब है कि सेलिंग ज्यादा वर्दी नहीं रह जाएगी. इट्स नॉट गोइंग टू बी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इफ यू हैव अंडरस्टूड व्हाट इज मार्केटिंग ऑल अबाउट. द एम ऑफ सेलिंग इज टू मेक मार्केटिंग सुपरफ्लुअस. ठीक है, आपका ऑब्जेक्टिव ये है सेलिंग का कि आप मार्केटिंग को वर्दी ना छोड़ें, मतलब उसकी इंपॉर्टेंस खत्म कर दें. ध्यान रखिएगा सुपरफ्लस का ये मतलब है इट्स बिकम वेस्टेज नाउ, नॉट वेरी सिग्निफिकेंट, नॉट वेरी रेलेवेंट नाउ. सेलिंग एंड मार्केटिंग आर असेंशियली द सेम थिंग, विच इज एक्चुअली नॉट. अभी हमने पढ़ा कि इन दोनों के बीच में डिफरेंस है. ठीक है, सो अगर आपको ये पता है कि मार्केटिंग इज अ ब्रॉडर कंसेप्ट, मार्केटिंग ज्यादा ब्रॉडर कंसेप्ट है और उसके अंदर एक छोटा सा एम जो सेल्स का है दैट कंपराइजेज ऑफ सेलिंग, तो आपको समझ में आ जाएगा दैट द आंसर इज गोइंग टू बी सेकेंड, दैट द एम ऑफ मार्केटिंग इज टू मेक सेलिंग सुपरफ्लुअस. मतलब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रह जाता है सेल्स का काम. रीजन बीइंग, अगर आपने कस्टमर के नीड्स एंड वांट्स को आइडेंटिफाई कर लिया है, उसको सेटिस्फाई कर लिया है, तो ऑटोमेटिकली सेल्स जनरेट हो जाएंगी. तो इसका मतलब बहुत ज्यादा आपको स्पेसिफिकली सेल्स पे मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी. ठीक है, सो दैट इज द फर्स्ट क्वेश्चन. आई होप यू हैव गिवन द करेक्ट आंसर इन द चैट बॉक्स. Let's move to the second question. When a company distributes its product through a channel structure that includes no resellers, it is known as dash. Bahut hi basic sa question hai from the topic channels of distribution, jisko hum physical distribution bhi kehte hain. Aapse pucha ja raha hai ki agar ek distribution channel ka istemal kiya ja raha hai jahan pe koi bhi reseller nahi hai, matlab koi bhi intermediary actually nahi hai jo actually product ko resell kar raha hai towards the customer, matlab we are basically targeting from a producer directly to your consumer. बीच में कोई भी intermediary नहीं है, बीच में कोई भी ऐसा channel नहीं है जिसके through reselling का process
इंकल्केट किया जा रहा है, ठीक है। व्हाट इट इज कॉल्ड एज, इज इट कॉल्ड एज डायरेक्ट मार्केटिंग, इज इट कॉल्ड एज इनडायरेक्ट मार्केटिंग, इज इट कॉल्ड एज इंटीग्रेटेड मार्केटिंग, और इज दिस कंसेप्ट नोन एज चेन मार्केटिंग। अब देखिए, चेन मार्केटिंग मुझे बताने की जरूरत नहीं है, इट्स लाइक अ फेमस कंपनीज लाइक एमवे एंड ऑल हैव ऑलरेडी डन दैट, जहां पे क्या होता है कि आप एक इंसान को अपना सेलर बनाते हैं, देन वो फिर और लोगों को अपना अंदर रखता है, अपने अंदर सेल्स की तरह ट्रीट करता है, एंड देन सो ऑन एंड सो फोर्थ, चेन स्टार्ट बिल्डिंग अप। मतलब एक सिंपलिस्टिक अगर डायग्राम बनाए तो एक पर्सन है, लेट से इसने दो लोग को मेंबर बनाया, जो बहुत प्रिमिटिव मेथड है चेन एनालिसिस से सेल जनरेट करने का। लेट से उसने दो लोग को मेंबर बनाया, बी एंड सी, ठीक है। अब ये ए के डायरेक्शन में या ए के अंडर में सेल्स जनरेट करेंगे, बी ने तीन लोगों को अपने अंडर मेंबर बनाया, लेट से डी ई एंड एफ, एंड सिमिलरली सी ने अपने अंदर बनाया जी एच एंड आई, तीन लोगों को बना लिया, ठीक है। एंड दिस इज हाउ द चेन स्टार्ट्स बिल्डिंग, दिस इज व्हाट चेन मार्केटिंग और चेन सेल्स इज ऑल अबाउट, ठीक है। तो ये तो हमारा आंसर नहीं हो सकता। इंटीग्रेटेड मार्केटिंग क्या होता है, वी आर ट्राइंग टू इंटीग्रेट फ्यू थिंग्स। तो इसका मतलब क्या है, जो भी कॉम्पोनेंट्स मार्केटिंग के होते हैं, ठीक है, चाहे वो इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन हो, या फिर वो होलिस्टिक मार्केटिंग का कंसेप्ट हो, या फिर वो सोसाइटल मार्केटिंग का कंसेप्ट हो, जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं, जितने भी एलिमेंट्स और पैरामीटर्स हो सकते हैं जो मार्केटिंग को इंपैक्ट करने वाले हैं, आप उन सारे चैनल्स को, सारे एलिमेंट्स को इंटीग्रेट कर देते हैं, ताकि आप एक होलिस्टिक प्रोडक्ट की डिलीवरी कर पाए। तो ये भी हमारा एलिमेंट नहीं हो सकता। इनडायरेक्ट मार्केटिंग का क्या मतलब है, जहां पे कुछ ना कुछ चैनल्स आएंगे, अब एक चैनल आएगा, दो चैनल्स आएंगे, या दो इंटरमीडिएट आएंगे, दैट वी डू नॉट नो। बट इनडायरेक्ट मार्केटिंग का क्या मतलब है कि बीच में चैनल्स होंगे, बीच में एलिमेंट्स होंगे जो रीसेलिंग का प्रोसेस इनकर करेंगे। तो ये भी हमारा आंसर नहीं हो सकता। तो जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, दैट इज गोइंग टू बी डायरेक्ट मार्केटिंग। सो वन और ए इज गोइंग टू बी द करेक्ट आंसर। डायरेक्ट मार्केटिंग का क्या मतलब है, डायरेक्टली प्रोड्यूसर जो है वो कंज्यूमर तक गुड्स पहुंचा रहा है, सर्विसेज पहुंचा रहा है, उसने सारे मिडलमैन, सारे इंटरमीडिएट्स को एलिमिनेट कर दिया है। सो सेकंड का आंसर जो हो जाएगा, दैट इज गोइंग टू बी वन, ठीक है। लेट्स मूव टू द थर्ड क्वेश्चन, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट मॉडल। जैसे कि मैंने कहा था, इस सेशन के अंदर हम कुछ इंपॉर्टेंट मॉडल डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप पहली बार भी पढ़ रहे हैं तो भी आपको इस लेक्चर के बाद ये मॉडल बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। यू विल नॉट बी वरीड अबाउट इट, प्लीज डोंट बी वरीड अबाउट इट कि ये सर ने क्या मॉडल करा दिया, ये तो हमने कभी सुना नहीं है। कुछ नई चीजें, एडवांस चीजें पढ़ना जरूरी है, बिकॉज कल को आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आ जाएगा तो आप यही कहेंगे कि सर ये तो हमने पढ़ा नहीं था। सो इट्स बेटर टू लर्न समथिंग एक्स्ट्रा, समथिंग एडवांस, ठीक है। विच ऑफ दीज इज नॉट अ पार्ट ऑफ एडा मॉडल। एडा मॉडल एक इंपॉर्टेंट मॉडल है, तो आपको बताना है कौन सा इसमें पार्ट नहीं होता है। इज इट अवेयरनेस, डिजायर, इंटरेस्ट, और नन ऑफ द अबव। सो लेट्स गो क्विकली एंड अंडरस्टैंड व्हाट इज दिस एडा मॉडल इज ऑल अबाउट। एडा मॉडल एक मॉडल है जो बेसिकली ये फॉस्टर करता है कि अगर आप सेल्स जनरेट करने की कोशिश कर रहे हैं, हर ऑर्गेनाइजेशन अलग अलग कोशिश करता है, अलग अलग मेथोडोलॉजी निकालता है कि भाई हम सेल्स को मैक्सिमाइज कर लें। उसी में से एक एडा मॉडल है विच टॉक्स अबाउट अवेयरनेस एज द फर्स्ट। सबसे पहले आप किसी भी कस्टमर के दिमाग में, माइंडसेट में अवेयरनेस क्रिएट करिए कि ओके द प्रोडक्ट इज अवेलेबल इन द मार्केट, लेट्स से एक्स। बिकॉज जब तक उसको अवेयरनेस नहीं होगी तब तक वो उस बारे में जानकारी नहीं लेना चाहेगा। तो सबसे पहले ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए सेल्स जनरेट करने का, कि आप अवेयरनेस जनरेट करें। एक बार उसके दिमाग में अवेयरनेस आ गई, लेट्स से उसको पता चल गया कि यार एक्स नाम का प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल है, विच इज बेसिकली मेंट फॉर ट्रीटमेंट ऑफ लेट्स से ईसीजी, ठीक है, जो हार्ट से रिलेटेड डिजीज होती है उसके लिए आप ईसीजी का टेस्ट कराते हैं। तो उसके लिए कोई छोटा सा मशीन डेवलप किया है आपने, कोई इक्विपमेंट डेवलप किया है, इसकी अवेयरनेस उसको पता चल गई। अब ये प्रमोशन से पता चल सकती है, बिलबोर्ड्स एडवर्टाइजमेंट से पता चल सकती है, या हो सकता है आपने टेलीविजन मीडिया का इस्तेमाल करके लोगों को अवेयरनेस जनरेट कर दी। पहला ऑब्जेक्टिव जब क्लियर हो गया, अवेयरनेस हो गई उसको, उसके दिमाग में इंटरेस्ट आएगा, उसके दिमाग में एक उत्सुकता आएगी, क्यूरियोसिटी आएगी कि यार पता तो किया जाए ये प्रोडक्ट कैसा है, कैसे काम करता है, क्या प्राइस है, एंड ऑल ऑफ दीज थिंग्स, ठीक है। तो ये सब एलिमेंट आ गए इंटरेस्ट के, तो आप उसके अंदर इंटरेस्ट जगाना शुरू करेंगे, ठीक है। बार बार रेपिटेटिव प्रमोशन करके, बार बार अलग अलग जगह मार्केटिंग करके आप उसके अंदर इंटरेस्ट जगा रहे हैं, उसके दिमाग में क्यूरियोसिटी जागृत कर रहे हैं, या देखता हूं कम से कम कि क्या है ये प्रोडक्ट, ठीक है। तीसरा एक्शन है डिजायर। डिजायर का मतलब क्या होता है, चाह। आपके अंदर ये चाह आ रही है कि यार एक छोटा सा डिवाइस है, सस्ता सा है, लेट्स से रुपीज 500 का है, ठीक है, इसको देख के देखते हैं, अगर इसको परचेज कर लिया जाए, अगर इसको अपना बना लिया जाए, अगर इसको खरीद लिया जाए तो क्या प्रॉब्लम है। 500 का प्रोडक्ट है, बाद में बड़े बड़े इलाज कराने से अच्छा, बार बार बड़े बड़े हॉस्पिटल में जाके इलाज कराने से अच्छा इसको परचेस कर लेते हैं और इसका मुझे फायदा हो, ठीक है। लास्ट एलिमेंट, जब उसको उसके अंदर डिजायर आ जाती है, एंड यू ऑन दैट मोमेंट उसके अंदर ऑलरेडी डिजायर एग्जिस्ट करती है, और आपने पर्सनल सेलिंग का इस्तेमाल करके
पर्सनल सेलिंग होती है डोर टू डोर जाके, जब आपके जो सेल्समैन होते हैं वो प्रोडक्ट के बारे में सेल्स करने की कोशिश करते हैं, प्रोडक्ट के बारे में बताते हैं और वहीं पे सेल्स जनरेट कर देते हैं। वो इंसान ऑलरेडी प्रोडक्ट खरीदना का चाहता था, उसके अंदर ऑलरेडी वो डिजायर आ चुकी थी। नाउ यू आर गोइंग, यू आर टेलिंग देम दैट ओके दिस प्रोडक्ट इज अवेलेबल, और हो सकता है 500 का उसने सुना हो, आप उसको डिस्काउंट पे देके 450 रुपए ₹450 का ऑफर कर रहे हैं। ही माइट टेक एन एक्शन एंड ही माइट गो फॉर अ परचेज। तो अगर वो परचेज कर लेगा तो आपकी सेल्स जनरेट हो जाएगी। तो ये चार एलिमेंट्स हैं, ये चार कंपोनेंट्स हैं जिससे आप सेल्स जनरेट कर सकते हैं, अवेयरनेस, इंटरेस्ट, डिजायर एंड एक्शन। ठीक है, तो यहां पे अगर हम देखें जो तीनों ही कंपोनेंट्स हैं, दे आर पार्ट ऑफ दिस, सो जो आंसर हो जाएगा इट्स गोइंग टू बी डी, नन ऑफ द अबव। वेरी सिंपलिस्टिक क्वेश्चन बट एन इंपॉर्टेंट वन। लेट्स मूव टू द फोर्थ क्वेश्चन, अनदर इंपॉर्टेंट मॉडल। तो दो मॉडल पढ़ रहे हैं इस सेशन के अंदर। ब्लैक बॉक्स मॉडल इन मार्केटिंग रिलेट्स टू विच ऑफ द फॉलोइंग। अब आपके दिमाग में आ रहा है सर ब्लैक बॉक्स क्या हो गया, पढ़ेंगे उसके बारे में, डोंट वरी। क्या ये कंज्यूमर बिहेवियर से रिलेटेड है, इज इट रिलेटेड टू कंज्यूमर चॉइसेस, इज इट रिलेटेड टू प्राइसिंग टेक्निक्स, और इज इट रिलेटेड टू प्रोडक्ट मिक्स स्ट्रैटेजीज। पहले ये टर्म समझ लेते हैं, कंज्यूमर बिहेवियर जो बताता है हाउ डज अ कंज्यूमर बिहेव और हाउ डज अ कंज्यूमर टेक अ डिसीजन विद रिस्पेक्ट टू हिज परचेजेस। कैसे बिहेव करेगा और कैसे वो परचेज को एग्जीक्यूट करेगा, व्हाट ऑल फैक्टर्स आर गोइंग टू बी डिटरमाइनिंग हिज परचेजिंग डिसीजन। कंज्यूमर चॉइसेस, कैसे कंज्यूमर चॉइसेस लेता है, व्हाट आर द फैक्टर्स, व्हाट आर द पैरामीटर्स जिसके बेसिस पे अपने चॉइसेस लेता है। क्या वो क्वालिटी के बारे में बात करता है, क्या वो प्राइस के बारे में बात करता है, या वो कुछ और चीजें देखता है। इन सारे चीजों के बारे में डिस्कशन करना, इन सारी चीजों के बारे में जानकारी लेना इज ऑल अबाउट कंज्यूमर चॉइसेस। प्राइसिंग टेक्निक्स, बहुत सारी प्राइसिंग टेक्निक्स के बारे में बात कर चुके हैं हम। स्किमिंग स्ट्रैटेजी, स्किमिंग टेक्निक होती है, देन वी हैव पेनिट्रेशन टेक्निक, ऑल ऑफ दीज टेक्निक्स आर देयर, ठीक है, जिसका इस्तेमाल किया जाता है। स्ट्रैटेजीज भी होती हैं, टेक्निक्स भी होती हैं, इनका इस्तेमाल करके जो प्रोड्यूसर होता है वो डिटरमाइन करता है कि हमें कैसे अपने प्रोडक्ट को मार्केट करना है, कैसे हमें अपनी प्रोडक्ट की प्राइसिंग करनी है। पेनिट्रेशन जल्दी से समझा देता हूं, जहां पे आप इनिशियली प्राइस को लो रखते हैं, स्कीमिंग जस्ट अपोजिट, इनिशियली प्राइस को हाई रखते हैं। तो बहुत सारी एन नंबर ऑफ प्राइसिंग टेक्निक्स हैं, उसके बारे में नहीं जाएंगे डिटेल में बिकॉज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दैट इन द टॉपिक ऑफ प्राइसिंग। प्रोडक्ट मिक्स स्ट्रैटेजी, प्रोडक्ट जब आप डिवाइस कर रहे हैं तो आप प्रोडक्ट के अंदर कौन कौन से कंपोनेंट्स का ध्यान रखेंगे, विड्थ क्या रखेंगे, लेंथ क्या रखेंगे, ब्रेथ क्या रखेंगे, कंसिस्टेंसी क्या रखेंगे। वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दीज कंपोनेंट्स इन द सेशन ऑफ प्रोडक्ट जो हमने पहला पी डिस्कस किया था। अगर आपने नहीं देखा है डू वॉच दैट वीडियो, दैट वीडियो इज गोइंग टू बी एक्सट्रीमली हेल्पफुल। ठीक है, तो अब हमें चारों टर्म समझ में आ गए, तो नाउ वी कैन गो अहेड एंड वी कैन अंडरस्टैंड द कंसेप्ट ऑफ ब्लैक बॉक्स मॉडल। तो जो ब्लैक बॉक्स मॉडल था उसका बेसिक पर्पस क्या था, बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या था, हमें यह जानना है कि जो कंज्यूमर होता है वो कौन कौन से फैक्टर्स को कंसिडरेशन में लेता है एंड किन फैक्टर्स के बेसिस पे उसका परसेप्शन चेंज होता है या परसेप्शन हेल्प करता है, जो भी उसका परसीव करने का तरीका होता है, कौन कौन से इंटरनल एक्सटर्नल फैक्टर्स को वो परसीव करता है, उसके बेसिस पे परचेज डिसीजन लेता है। ठीक है, तो सबसे पहले हमें क्या पता चल गया कि ये जो ब्लैक बॉक्स मॉडल है This is related to consumer behavior. ठीक है, अब इन factors को बहुत जल्दी से discuss करेंगे। तो initially जब किसी product को promote करना होता है तो जो stimuli होता है, stimuli वो component होता है जो consumer के mind में as a factor act करता है और उसको influence करने की कोशिश करता है। ठीक है, let's say अगर बच्चों के बारे में बात करें, बच्चों को एक नया mobile phone का ad देखा उन्होंने, तो वो आपके पास आके कहेंगे किसी मैंने ये ऐड देखा, ये एक बहुत अच्छा ऐड है, इसका कैमरा बहुत अच्छा है, इसकी पिक्सल बहुत अच्छी है जो आती है पिक्चर्स या फोटोग्राफी करने के बाद, तो मुझे ये कैमरा चाहिए। ठीक है, या मुझे मोबाइल फोन चाहिए। सो बेसिकली एक स्टिमुलाई है जो लोगों को इन्फ्लुएंस करता है। ठीक है, अब इसके कुछ कॉम्पोनेंट हो सकते हैं, एक तो हो सकता है मार्केटिंग मिक्स जो कंपनी डिवाइस किया होगा, चाहे वो प्रोडक्ट हो, प्राइस हो, प्लेस हो या फिर प्रमोशन। ठीक है, कुछ भी हो सकता है जो इम्पैक्ट कर सकता है। सिमिलरली कुछ इन्वायरमेंटल फैक्टर्स हो सकते हैं, इकोनॉमिक फैक्टर उसका प्राइस कम है, टेक्नोलॉजिकल फैक्टर कोई न्यू एडवांसमेंट टेक्नोलॉजी आई है, फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के बारे में बात करें तो अगर हो सकता है आप कोई कार लेने का सोच रहे हो तो इलेक्ट्रिक व्हीकल का एड प्रमोशन आपको इन्फ्लुएंस कर सकता है कि नहीं यार मुझे परचेज करना चाहिए। ठीक है, पॉलिटिकल फैक्टर्स हो गए, अचानक से गवर्नमेंट ने कह दिया कि भाई हम 20% सब्सिडी देंगे ऑटोमोबाइल्स के ऊपर, तो हो सकता है आपका मन कर जाए, आप 6 महीने बाद प्लान कर रहे हो बट आप सोचें चलो अभी ले लेता हूं मैं, सरकार अगर सब्सिडी दे रही है तो। कल्चरल फैक्टर्स, ठीक है, कई बार आपको सोसाइटल कल्चरल प्रेशर की वजह से गाड़ी लेनी पड़ती है, गाड़ी लेने का मन नहीं है बट आपके घर में एक शादी का माहौल है, शादी होने वाली है आपकी, तो आपके दिमाग में ये थॉट प्रोसेस चल रहा है कि यार जो जिनके यहाँ शादी हो रही है उनके फैमिली वाले क्या सोचेंगे,
रिलेटिव क्या सोचेंगे, या आपके कल्चर में ऐसा इम्बेडेड है कि नहीं यार बेसिक गाड़ी तो होनी ही चाहिए, ठीक है। तो दीज कुड बी सम ऑफ द कल्चरल फैक्टर्स। डेमोग्राफिक फैक्टर्स, आप कहीं जॉब करते हैं, आपका स्टेटस है, आप जिस लेवल ऑफ पोजीशन पे काम करते हैं ऑर्गेनाइजेशन में, वो ये डिमांड करता है कि आपके जो जूनियर्स हैं वो आ रहे हैं गाड़ी से, तो आपको भी आपका बॉस कह रहा है, आपके ऊपर भी एक सोसाइटल प्रेशर बना हुआ है, डेमोग्राफिक प्रेशर बना हुआ है कि नहीं यार गाड़ी तो होनी चाहिए। सिचुएशन, आपकी सिचुएशन ऐसी हो गई है, फॉर एग्जाम्पल अभी कोविड के टाइम में हैं हम, ठीक है, आपको कहीं भी ट्रैवल करना होता है तो आपको कैब बुलानी पड़ती है, आपको लगता है यार ये बहुत रिस्की मामला है, मैं अपने पेरेंट्स को लेके ऐसे नहीं घूमना चाहता, आई डोंट वांट टू टेक एनी काइंड ऑफ सच रिस्क, तो इसलिए आप गाड़ी खरीद लेते हैं। तो ये कुछ ऐसे फैक्टर्स हो सकते हैं जो आपको इन्फ्लुएंस करें, बट ये एक्सटर्नल फैक्टर्स है, ठीक है। इसके बाद जो बेसिक ब्लैक बॉक्स का कंसेप्ट है, ये बात करता है बायर्स या फिर कंज्यूमर्स माइंड के बारे में, कि उसके दिमाग में कुछ इंटरनल फैक्टर्स चल रहे होते हैं। देखिए, आपने सारी चीजें एक्सटर्नली देख ली, आपको सारे एक्सटर्नल फैक्टर्स पता चल गए, चाहे वो मार्केटिंग मिक्स के हों या फिर एनवायरमेंट से हों, बट सिर्फ वही फैक्टर्स ऐसे नहीं होते हैं जो आपके बिहेवियर डिसीजन को डिटरमाइन करते हैं, आपके दिमाग में बहुत सारी और चीजें भी चल रही होती है जिनको हम इंटरनल फैक्टर्स कहते हैं, जो मिलके एक्सटर्नल फैक्टर्स के साथ, एक्सटर्नल स्टिमुलाई के साथ डिटरमाइन करते हैं कि क्या आपका बिहेवियर होगा, क्या आपका परचेज डिसीजन होने वाला है, ठीक है। तो ये कौन से फैक्टर्स हैं? कुछ कंज्यूमर की कैरेक्टरिस्टिक होती है, उस इंसान की कैरेक्टरिस्टिक हो सकती है, उसका बिलीफ सिस्टम कैसा है, ठीक है, क्या उसको इन एक्सटर्नल फैक्टर्स से फर्क पड़ रहा है। लेट्स से आपको सोसाइटल का प्रेशर आ रहा है गाड़ी लेने का, बट आप ऐसे स्टबर्न है, आपका बिलीफ ऐसा है कि नहीं यार मुझे तो जब एक्चुअली जरूरत लगेगी, रैशनली जरूरत लगेगी, तभी मैं खरीदूंगा, वरना मैं नहीं खरीदूंगा। वैल्यूज, आपके वैल्यू सिस्टम कहते हैं कि नहीं मुझे दूसरों को सेटिस्फाई करने के लिए गाड़ी लेनी नहीं है। नॉलेज, आप अपनी नॉलेज को टेस्ट करते हैं कि यार इज इट अ रैशनल डिसीजन टू इन्वेस्ट इन अ कार राइट नाउ व्हेन आई डोंट रिक्वायर इट, इवन इफ द गवर्नमेंट इज गिविंग मी द सब्सिडी, इवन इफ द कंपनी इज गिविंग मी डिस्काउंट्स। आपका मोटिव क्या है कार लेने का, इज इट वर्थ वाइल। परसेप्शन, आपका परसेप्शन क्या है इस डिस्काउंट को लेकर, आपको लग रहा है कि यार ये एक क्लियरेंस सेल है, हो सकता है क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट अच्छा ना हो। लाइफस्टाइल, आपका लाइफस्टाइल क्या है। तो बेसिक फंडा क्या है, बिना डिटेल में जाए हुए, कि इन एक्सटर्नल फैक्टर्स के साथ साथ आप कुछ इंटरनल फैक्टर्स को भी डिटरमाइन करेंगे इन ऑर्डर टू टेक अ परचेज डिसीजन, ठीक है। डिसीजन मेकिंग का प्रोसेस आपको पता है, ये कन्वेंशनल कंज्यूमर बाइंग प्रोसेस है, कि पहले आपको एक प्रॉब्लम अराइज होती है, ठीक है। लेट्स से आपको गाड़ी में दिक्कत हो रही है, आपको आप रियलाइज करते हैं कि यार मैं टू व्हीलर से जाता हूं, मैं भीग जाता हूं, ठीक है, ठंड बहुत हो रही है, धूप बहुत हो रही है। आप सर्च करते हैं अपने फ्रेंड से, फैमिली से, रिलेटिव से कि क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं। ऑल्टरनेट इवैल्यूएट करते हैं, कौन कौन से ऑल्टरनेटिव कार्स अवेलेबल हैं, ह्यूंडई की लेनी है, मारुति की लेनी है, टाटा की लेनी है, बहुत सारी कंपनी के ब्रांड्स अवेलेबल हैं, बहुत सारे वर्जन अवेलेबल हैं, आप उनको इवैल्यूएट करते हैं। परचेज, आप परचेज कर लेते हैं, ठीक है, जाके पेमेंट करके। पोस्ट परचेज बिहेवियर में क्या हो सकता है, आपको हो सकता है सेटिस्फैक्शन हो फाइनली कि यार मैंने गाड़ी अच्छी ले ली, कंफर्टेबल लग रही है, या फिर हो सकता है आपको कॉग्निटिव डेजोनेंस भी हो, कन्फ्यूजन का स्टेट हो कि यार इसकी जगह टाटा ली, टियागो ली है मैंने, ह्यूंडई की कोई गाड़ी ले लेता, ठीक है, या एल्टोस ले लेता। दोस कुड बी द पोस्ट परचेज काइंड ऑफ एलिमेंट्स दैट माइट कम अप इन योर माइंड। लास्ट इज इवैल्यूएशन, फाइनली आप इवैल्यूएट कर रहे हैं यार क्या मैंने सही डिसीजन लिया है या गलती कर दी, ठीक है। सो बेसिकली क्या पढ़ा हमने, एक्सटर्नल फैक्टर्स प्लस इंटरनल फैक्टर्स, दे आर गोइंग टू कन्वर्ट द फाइनल रिस्पॉन्स, क्या फाइनली आपका रिस्पॉन्स क्या होगा। अब जब आप फाइनली परचेज करने जाएंगे, इंटरनल एक्सटर्नल फैक्टर्स ने ऑलरेडी आपको इन्फ्लुएंस कर दिया है, तो क्या आप कौन सा प्रोडक्ट परचेज करेंगे, कौन से ब्रांड का परचेज करेंगे, सोर्स कौन सा होगा, क्या वो कोई सुपर मार्केट है जहां से जाके आप परचेज करेंगे, या आप स्पेसिफिकली उस आउटलेट पे जाएंगे और वहां से जाके परचेज कर लेंगे, ठीक है। अमाउंट, कितना पेमेंट आप करना चाहते हैं, कितना डाउन पेमेंट करना चाहते हैं, कितना लोन लेना चाहते हैं, मेथड ऑफ पेमेंट क्या करना चाहते हैं, कैश में करना चाहते हैं, ठीक है, या आप बैंक से पेमेंट करना चाहते हैं, चेक देना चाहते हैं, ऑल ऑफ दीज थिंग्स माइट हैपन। और एक और चीज हो सकती है, इन फैक्टर्स को इवेल्युएट करने के बाद आप परचेज नहीं करना चाहते, ठीक है। तो दो थोड़ा सा लेंदी है, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, थोड़ा सा एग्जॉस्टिंग है, बट इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट एलिमेंट दैट डिटरमाइंस ही कंज्यूमर रिस्पॉन्ड कैसे करता है, उसका बिहेवियर कैसे डिटरमाइन किया जा सकता है, ठीक है। आई होप आपको 100% क्लैरिटी आ गई डिस्पाइट बीइंग अ लेंदी टॉपिक। तो हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, दैट्स गोइंग टू बी ए, कंज्यूमर बिहेवियर। इस चीज को समझने की कोशिश करिए कि ये जो मैं सेशन ले रहा हूँ, जहां पे मैं आपको एक लेवल ऊपर की तैयारी करा रहा हूँ, ये इसलिए करा रहा हूँ बिकॉज वी हैव सीन इन द पास्ट थ्रू पास्ट एक्सपीरियंसेस की जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं उसमें हर लेवल के क्वेश्चन आ जाते हैं। सो आई डोंट वॉन्ट कि आपको बाद में कोई भी प्रॉब्लम हो, इसलिए मैं सिर्फ क्वेश्चन नहीं करा रहा हूँ, आपको कंसेप्ट भी डिटेल में पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। लेट्स मूव टू द लास्ट क्वेश्चन फॉर द डे। डैश डिटरमाइंस वेदर द आइडिया इज टेक्निकली एंड फिजिकली फिजिबल और नॉट, मतलब टेक्निकली उसको कन्वर्ट करना, एक आइडिया को प्रोडक्ट में कन्वर्ट करना पॉसिबल है कि नहीं, और फिजिकली
फिजिकल प्रोडक्ट में उसको कन्वर्ट किया जा सकता है कि नहीं, तो टेक्निकली पॉसिबल है कि नहीं, अगर हम टेक्निक्स की बात करें या टेक्निकल नो हाउ के बारे में बात करें, इज इट पॉसिबल और नॉट, और फिजिकली क्या उस प्रोडक्ट को बनाया जा सकता है बेस्ड ऑन द आइडिया. ठीक है, तो फर्स्ट कॉम्पोनेंट इज आइडिया स्क्रीनिंग, सेकेंड इज कॉन्सेप्ट टेस्टिंग, थर्ड इज मार्केट एनालिसिस, एंड द फोर्थ वन इज टेस्ट मार्केटिंग. अब देखिए, आपको ये चारों कॉम्पोनेंट बिल्कुल अच्छे से आने चाहिए अगर आपको ये आंसर करना है. पहला आइडिया है आइडिया स्क्रीनिंग. जैसे ही आपके दिमाग में आता है, आप आइडिया को देखते हैं कि क्या ये वर्थ आइडिया है कि नहीं, इन टर्म्स ऑफ डूएबिलिटी, कि क्या ये डूएबल होगा या नहीं होगा, क्या इस प्रोडक्ट के अंदर प्रॉफिट जनरेट होंगे या फिर नहीं होंगे. तो अभी हम बहुत ही बेसिक टर्म्स में, जिसे कहते नहीं है आइडिया को स्क्रीन करना, लेट्स से किसी ने कह दी कि भाई हम ऐसी गाड़ी बनाएंगे जो हवा में चलती है, ठीक है, तो क्या ये आइडिया फिजिबल है बहुत ही बेसिक स्टैंडर्ड से. हमने इसकी टेक्निकल फिजिबिलिटी नहीं देखी है, हमने इसकी फिजिकल फिजिबिलिटी नहीं देखी है, सिर्फ इसको ब्रॉडली बहुत ही जेनरिक आइडिया से देख रहे हैं. प्रिलिमिनरी स्टेज पे हम देख रहे हैं कि क्या इस बेसिक आइडिया को हम गो ऑन कर भी सकते हैं या फिर नहीं. ठीक है, ध्यान रखिएगा, हमने अभी कोई भी स्पेसिफिक पैरामीटर्स नहीं लगाए, स्पेसिफिक राइडर्स नहीं लगाए उसकी फिजिबिलिटी को चेक करने में. प्रिलिमिनरी स्टेज पे हमें लग गया कि नहीं यार, ये प्रोडक्ट नहीं बनाया जा सकता, लेट्स डू अवे विद इट. ठीक है, तो आइडिया स्क्रीनिंग तो हमारा आंसर नहीं हो सकता. मार्केट एनालिसिस क्या होता है, कि आप मार्केट रिसर्च करते हैं, मार्केट को एनालाइज करते हैं, वॉट इज द काइंड ऑफ डिमांड अवेलेबल इन द मार्केट एंड वॉट इज द काइंड ऑफ नीड्स विच इज एग्जिस्टेंट इन द मार्केट. ठीक है, डिमांड मीन्स आप चाहते भी हैं परचेज करना एंड यू हैव द विलिंगनेस प्लस द परचेजिंग पावर. लेट से आप कोई बहुत ही अमेजिंग प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं, बट आपने मार्केट को एनालाइज ही नहीं किया कि लोग चाहते तो हैं परचेज करना, बट अगर वो प्रोडक्ट हम प्रोवाइड करेंगे तो कम से कम 5 लाख की लेट से उसकी कॉस्ट आएगी, तो क्या लोगों के अंदर अफोर्डेबिलिटी है कि वो उस प्रोडक्ट को परचेज कर पाए. दैट इज ऑल मार्केट एनालिसिस ऑल अबाउट. ऑफकोर्स वहां पे और भी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स आ जाते हैं, चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, कौन सा प्राइसिंग स्ट्रेटजी यूज करेंगे आप, कौन सा प्रमोशन स्ट्रेटजी यूज करेंगे, दैट इज ऑल पार्ट ऑफ मार्केट एनालिसिस. ठीक है, तो ये भी हमारा आंसर नहीं हो सकता. अब जो दो इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं, ये बहुत कंफ्यूजिंग लगते हैं स्टूडेंट्स को. वन इज कंसेप्ट टेस्टिंग एंड वन इज टेस्ट मार्केटिंग. जब हम कंसेप्ट टेस्टिंग के बारे में बात करते हैं, तो हमने आइडिया चूज कर लिया है, मतलब वो आइडिया प्रीलिमिनरी स्टेज को क्रॉस कर गया, और अब हम क्या देख रहे हैं कि क्या इस प्रोडक्ट को टेक्निकली और फिजिबली फिजिकली बनाया जा सकता है या फिर नहीं. दैट इज द होल ऑब्जेक्टिव ऑफ डूइंग कंसेप्ट टेस्टिंग. मतलब आप उसको लेबोरेटरी में भेजते हैं, आप कहते हैं लोगों को कि यार ये हमने कंसेप्ट सोचा है, ये बताओ, प्रोडक्ट टीम के साथ बैठते हैं, टेक्निकल टीम के साथ बैठते हैं, क्या जो हमारे पास एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी है, क्या हमारे पास जो एग्जिस्टिंग टेक्निकल नो हाउ एक्सपर्ट्स हैं, क्या वो इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके एक फिजिकल प्रोडक्ट के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं या फिर नहीं. दैट इज डन एट द कंसेप्ट टेस्टिंग स्टेज ऑफ प्रोडक्ट लाइफ साइकिल. पूरा का पूरा प्रोडक्ट लाइफ साइकिल मैंने एक सेशन के अंदर डिस्कस किया हुआ है, डू चेक दैट सेशन, वहां से आपको प्रोडक्ट लाइफ साइकिल पूरा रिवाइज हो जाएगा कि कौन कौन सी स्टेजेस होती हैं. ठीक है, नाउ द लास्ट कंपोनेंट इज टेस्ट मार्केटिंग. टेस्ट मार्केटिंग का क्या मतलब है, दैट इज अ ब्रॉडर कंसेप्ट देन कंसेप्ट टेस्टिंग. आप वहां पे एक बार जब आपने टेक्निकली और फिजिकली फिजिबिलिटी देख ली, तो अब क्या आप देखते हैं एक छोटे से रीजन में, लेट से आप एक छोटा सा, आपने कोई छोटा सा गांव ले लिया, लेट से यू हैव टेकन अ स्मॉल सिटी, टायर टू सिटी, लेट से जयपुर. ठीक है, नाउ डोंट गेट इनटू द टेक्निकलिटीज की सर जयपुर टायर टू नहीं है, टायर वन नहीं है, जस्ट अ रैंडम सिटी आपने ले लिया, छोटा सा कोई रीजन ले लिया, जयपुर का भी एक छोटा सा सेगमेंट ले लिया, और वहां पे आपने प्रॉपर मार्केटिंग स्ट्रेटजी यूज करके प्रोडक्ट को लॉन्च किया, और एक छोटे से रीजन में टेस्ट किया कि क्या ये प्रोडक्ट डिमांड में आ रहा है, क्या कस्टमर्स कंज्यूमर्स इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को डिमांड कर रहे हैं या फिर परचेज कर रहे हैं या फिर नहीं. दिस इज वॉट टेस्ट मार्केटिंग इज ऑल अबाउट. आप टेस्ट करके देख रहे हैं अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटजीज को कि क्या ये प्रोडक्ट लोग परचेज करेंगे या फिर नहीं. ठीक है, तो टेस्ट मार्केटिंग जो है वो एक ब्रॉडर कंसेप्ट है देन कंसेप्ट टेस्टिंग. ठीक है, तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, इट्स गोइंग टू बी बी, कंसेप्ट टेस्टिंग. ठीक है, आई होप दैट दिस सेशन वॉज हेल्पफुल टू यू. आपको सारे कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हो गए होंगे. दैट वॉज ऑल अबाउट टूडे. अगर आपको ये सेशन पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करिएगा. मैं बार बार कोशिश कर रहा हूँ कि आपकी जो तैयारी है उसको एक लेवल ऊपर रख सकूँ बाकी लोगों से, ताकि आप इन कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स को क्रैक कर सकें. दैट वॉज ऑल फॉर टूडे. अगर सेशन पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा. टिल देन कीप प्रैक्टिसिंग, कीप वर्किंग हार्ड, एंड बाय बाय.